पहले आप ये वीडियो देखो, इसके बाद इस वीडियो का फनी कमेंट पढ़ेंगे। लेट्स गो। रेडिपो वाले भैया के साथ मैं गलत लोकेशन पे चली जा रही हूँ क्योंकि सही लोकेशन बताने में मुझे डर लग रहा है। बाद में रेडिपो वाले भैया मेरी अनबॉक्सिंग भी करने लग गए, पर मैं उन्हें कुछ नहीं बोल सकती क्योंकि मैं इंट्रोवर्ट हूँ ना। तो चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। पेन खोल के पहन दिया। रेपिडो रैप कर दो। अनबॉक्सिंग की फुल वीडियो चाहिए।